हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मेडिको इन्फॉर्मेशन। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग एक कफ सिरप के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम बेनाड्रिल है। फ्रेंड्स, ये जो कफ सिरप है इसका उपयोग हम लोग कफ वाले जो खांसी होते हैं उसमें करते हैं। तो फ्रेंड्स, सर्दी के मौसम में जनरली आप लोग देखते होंगे कि आंखों से पानी आने लगता है, नाक से पानी आता है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स क्या होता है कि आंखों में खुजली होती है, नाकों में खुजली होती है, गले में भी सुबसुबाहट टाइप का खुजली होती है। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ नाक जाम हो जाता है, सांस लेने में भी काफी डिफिकल्टी होती है। तो इसमें डिफेनहाइड्रामाइन जो कि 14.08 मिलीग्राम पर 5 ml होता है। ये क्या है? एंटीहिस्टामिन ड्रग्स है। जैसे कि हमारे शरीर में बहुत सारे केमिकल रिलीज होते रहते हैं, इसमें एक केमिकल रिलीज होता है हमारे शरीर में जिसका नाम हिस्टामिन एंड सेरोटोनिन है। तो फ्रेंड्स, अगर एक्सेस अमाउंट में अगर हमारे बॉडी में केमिकल रिलीज हो रहा है तो उसको सप्रेस करने के लिए हम एक मेडिसिन का उपयोग करते हैं जिसे हम लोग एंटीहिस्टामिन कहते हैं। तो फ्रेंड्स, जो एंटीहिस्टामिन हुआ जैसे कि एलर्जी सिम्टम हुआ, जैसे कि नाकों से पानी आना, आंख से पानी आना, गले में खराश होना, आंखों में खुजली होना, नाक में खुजली होना, ये सब जो सिम्टम्स है, साइन एंड सिम्टम्स है, ये एलर्जी का सिम्टम्स है। तो इसको सप्रेस करने के लिए हम लोग एक एंटीहिस्टामिन मेडिसिन का प्रयोग करते हैं जी। अमोनियम क्लोराइड की बात करें तो 38 मिलीग्राम पर 5 ml होता है। ये क्या है? हमारे जो भी लंग्स होते हैं, फेफड़ा होते हैं, उसमें जो कफ होता है उसको पतला करता है और हमारे जो भी रिस्पिरेटरी ट्रैक होते हैं उसे को आसानी से निकालने में मदद करता है। फ्रेंड्स, सोडियम सिट्रेट की बात करें तो ये बलगम को पतला करता है, थिन करता है, ताकि ये आसानी से निकल पाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ताकि फ्रेंड्स आपके लिए इसी तरह अच्छे इंफॉर्मेशन लाता रहूं।